शतक में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीपक भदौरिया। बुलेटिन की शुरुआत से पहले एक बड़ी खबर सीहोर से। सीहोर में तेज बारिश के बाद नाले में एक व्यक्ति बहा जिसे गांव वालों ने बमुश्किल से बचाया। आपको बता दें कि सीहोर से बड़ी खबर, जहां पर बारिश से इतना पानी का कहर है कि आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से पानी यहां पर बह रहा है। यहां पर नाले में एक व्यक्ति बहने से बचा, जैसे कि आप तस्वीर में से आप देख सकते हैं कि व्यक्ति भी कोशिश कर रहा है खुद को बचाने की, लेकिन यहां पर गांव वालों की मदद से बचाया जा सका। आपको बता दें कि सीहोर में बहुत बारिश हो रही है और बारिश के कारण नाले उफान पर हैं, जिसके कारण यह व्यक्ति बहते बहते बचा। सीहोर में बारिश का कहर एक बार फिर आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे युवक खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है। अवंतीपुर नाले की यह घटना है, जहां पर एक व्यक्ति बहते बहते बचा। ग्रामीणों की मदद से इसे बाहर निकाला जा सका और यहां पर तेज बारिश के कारण नाले और नदी सब तूफान पर हैं और यहां पर उफान इतना तेज है, इतना बारिश के कारण तेज बहाव है यहां पर नालों का। और देख सकते हैं आप इलाके में पूरे में पानी भरा हुआ है। यहां पर लगातार तेज बारिश हो रही है। और आपको बता दें कि हाल ही में अभी बारिश ने दस्तक दी है और आलम यह है कि सीहोर लगभग डूबने की कगार पर आ गया है। यहाँ आंधी, यहाँ पर नदी और नाले तूफान पर हैं। और है कि आप देख सकते हैं कि पानी किस तरह से यहाँ पर बह रहा है। पानी का बहाव तेज होने के कारण एक व्यक्ति बहते बहते नाले में बचा। अगर लगातार ऐसी बारिश होती रही तो हालात बद से बदतर हो सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता कवि शुक्र जुड़ चुके हैं। कवि, कब से ये बारिश हो रही है और बारिश इतनी तेज है कि यहाँ पर लगभग पूरा इलाका जलमग्न